दुनिया के 3 ऐसे अजीब बाइक बताऊंगा जिन्हें तुमने आज तक कभी नहीं देखा होगा, और लास्ट वाली तो सिर्फ दुनिया में एक ही है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर तुम गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा। तुम कुछ और हो तो जल्दी करो। तो पहले नंबर पर आती है ये अजीब सी दिखने वाली बाइक। ये इतनी खतरनाक है कि कहीं तुम्हें उड़ा कर ना ले जाए। नंबर 2 पर आती है ये वाली बाइक जिस पर सिर्फ एक आदमी ही बैठ सकता है, और इसका डिजाइन दूसरी बाइक से बहुत ज्यादा अलग है, जो काफी अजीब दिखती है। और लास्ट नंबर 3 पर आती है ये डबल व्हील वाली बाइक जिसमें पीछे 2 टायर देखने को मिलते हैं, जो केवल सिंगल पर्सन के लिए है। इनमें से आपको कौन सी बाइक पसंद आई कमेंट में बताओ।